The Amazon is the world's largest tropical rainforest, covering over 5.5 million square kilometers. इसका रकबा तकरीबन ऑस्ट्रेलिया के बराबर है। अमेज़न बरसाती जंगल दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है। ये इलाका हशरातुल अर्ज की 2.5 मिलियन अक़साम, लाखों नबातात और परिंदों और ममालिया की 2000 अनवा का घर है। साइंसदानों का कहना है कि सिर्फ ब्राजील में तकरीबन 1 लाख से 1,29,000 तक जानवरों की अक़साम पाई जाती हैं। जमीन की 20% ऑक्सीजन सिर्फ अमेज़न के दरख्त और पौधे पैदा करते हैं। ये जंगल 9 ममालिक तक फैला हुआ है। इस जंगल का 60% हिस्सा ब्राजील में है और इसके अलावा कोलंबिया, पेरू, वेनेजुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गयाना, सुरीनाम और फ्रेंच गयाना शामिल हैं। यहाँ 400 से ज़ायद जंगली कबाइल आबाद हैं। इनकी आबादी का तखमीना 45 लाख के करीब बताया गया है। It's believed that about 50 of these tribes have never had contact with the outside world. ये लोग 21वीं सदी में भी जंगली स्टाइल में जिंदगी गुजार रहे हैं। The Amazon has an incredibly rich ecosystem. There are around 40,000 plant species, 1,300 bird species, 430 mammals and about 2.5 million different insects. यहाँ ऐसे जहरीले हशरातुल अर्ज भी पाए जाते हैं कि अगर किसी इंसान को काट ले तो वो चंद सेकंड में मर जाए। अमेज़न का दरिया पानी के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है। इसकी लंबाई 7,000 किलोमीटर है। Although there is some debate, most scientists agree that the Amazon is the world's second largest river after the river Nile. दरियाए अमेज़न में मछलियों की 3,000 अक़साम पाई जाती हैं। अमेज़न के जंगलात में 60% जानदार ऐसे हैं जो अभी तक बेनाम हैं। यहाँ की मकड़ियाँ इतनी बड़ी और ताकतवर होती हैं कि परिंदों को दबोच लेती हैं। यहाँ फलों की 30,000 अक़साम पाई जाती हैं। रिसर्चर्स और माहिर हयातियात अभी तक इस जंगल के 10% हिस्से तक ही जा सके हैं। Due to the thickness of the canopy, the top branches and leaves of the trees, the Amazon floor is in permanent darkness. इसके कुछ इलाके इतने घने हैं कि वहां सूरज की रोशनी नहीं पहुंच सकती और दिन में भी रात का समा होता है। अगर आप अमेज़न के घने जंगलात में हों और मूसलाधार बारिश शुरू हो जाए तो तकरीबन 12 मिनट तक आप तक बारिश का पानी नहीं पहुंचेगा। This area of immense natural beauty plays an important role in limiting climate change. This is because of rich vegetation takes carbon dioxide out of the air and release oxygen into the air. मजीद वीडियो देखने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें।